बहुत ही तेज साउंड आ रहा है सूरज भैया, गलत जानकारी तो मत दो। सर हेलो। सर आप लोग कॉल पे ये साउंड चेक कीजिए। हाँ क्यों उतना ऐसे ही दे। हाँ सर आप कॉल पे जी। बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। ठीक है सर मैं एक बार ऐसे करता हूँ। कोई दिक्कत नहीं। जी हाँ मैं उस चीज़ को ना चेक कर लेता हूँ जो आपने बताया जिसके अकॉर्डिंग आ सकता है, वो मैं सारे चेक कर लेता हूँ। डेटा इनबॉक्स मैंने निकाल के ही रख दिया है। बाकी